हेलो, कैसे हो गैस। आज की एक और नई वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। आज मेरी शॉप पर प्लैटिना न्यू मॉडल आई है, जिसका इंजन पूरी तरीके से कंपनी ने चेंज कर दिया है। वाली प्लैटिना आ चुकी है और इसका इंजन बहुत जल्दी खुलने वाला है। आप लोगों को पहले इसकी आवाज़ सुना देता हूँ। आप देख सकते हैं मैंने गाड़ी को स्टार्ट कर दिया है और इंजन के अंदर से कितनी खतरनाक आवाज़ आ रही है। किस चीज़ की आवाज़ है आप लोगों को मैं इसी वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। प्लीज़ आप ये वीडियो पूरा ज़रूर देखें। देखा दोस्तों, आप लोगों ने इसके इंजन से कितनी खतरनाक आवाज़ आ रही है और ये गाड़ी बहुत कम चली हुई है। और इतनी कम चलने के बाद इस गाड़ी के इंजन खुलने वाला है और किस चीज़ की आवाज़ आ रही है खड़ खड़ की, आप लोगों को इसी वीडियो के अंदर जानकारी देने वाला हूँ। चलिए हम तेज़ी के साथ इसका हेड कवर खोल लेते हैं। हेड कवर खोलने के बाद इसका हम हेड खोलेंगे और ब्लॉक खोलेंगे और इसका फाल्ट ढूंढते हैं किस चीज़ की इतनी खतरनाक आवाज़ आ रही है। चलिए आप इस वीडियो के अंदर एंड तक ज़रूर बने रहें। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो आप कमेंट करें प्यारा सा और चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए। आप देख सकते हैं तेज़ी के साथ इसका हाफ इंजन खोल लेते हैं, सिलेंसर वगैरह खोलेंगे। हमारा हेड खुल चुका है बाहर और अब हमारी ब्लॉक की बारी है। ब्लॉक को बाहर निकालेंगे और फाइल हमको मिलने वाला है। और इतनी ख़तरनाक आवाज़ किस चीज़ की है आप लोगों को हम दिखाते हैं। चलिए, ये चैन पैड है, चैन पैड को हम निकाल लेते हैं। देखिए हमारा ब्लॉक हम गाड़ी से अलग कर रहे हैं और आप लोगों को हम दिखाने की कोशिश करेंगे जो इतनी ख़तरनाक आवाज़ किस चीज़ की आ रही थी। आप देख सकते हैं पिस्टन की हालत, आप देख सकते हैं पिस्टन बहुत बुरी तरीके से सीज मार चुका है। जो हमारे इंजन से खड़ खड़ की आवाज़ आ रही थी वो हमारी पिस्टन की आवाज़ थी, क्योंकि पिस्टन बहुत ज़्यादा सीज हो चुका है, जिस कारण हमारा पिस्टन ढीला हो गया है और पिस्टन से बहुत बुरी तरीके से आवाज़ आ रही थी। हमारी क्रेंक ठीक है और आप देख सकते हैं गाड़ी कितनी कम चली हुई है। और आप अंदर ब्लॉक का नज़ारा देख सकते हैं कितनी बुरी तरीके से इसके अंदर रिकेसें लग गई हैं ब्लॉक के अंदर।